हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर मोबाइल 73 में आपका स्वागत है। आज हम आपके सामने ये जो फ्लेक्स पत्ता है, फ्लेक्स पत्ते का कनेक्टर चेंज करने का आसान तरीका बताएंगे। आप हमारे वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास शेयर भी करें। और आप हमारे चैनल पर अगर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उम्मीद है कि आप हमारे वीडियो पर लास्ट तक बने रहेंगे। तो चलिए रिपेयरिंग शुरू करते हैं।